हेलो दोस्तों। मैं आज आपको पुरानी से पुरानी खांसी को ठीक करने का एक देसी इलाज लेकर आया हूँ और जो बिल्कुल कि सुरक्षित है। आपको इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। मैं आपको पूरी तरीके से बताऊँगा कि आपने इसको कैसे लेना है, कितने दिन लेना है और इसे किन किन उम्र के लोगों को दे सकते हैं। इन सभी बातों को आज इस वीडियो में बताने वाला हूं मैं आपको। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन दोस्तों, अगर आपको ऐसी ही जानकारी चाहिए, घरेलू इलाज चाहिए, तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ में घंटी वाले निशान को दबाना ना भूलिएगा। दोस्तों, ये शहद और अदरक है। इन दोनों को अगर हम मिला कर लेते हैं तो बहुत ही बढ़िया एंटीबायोटिक का काम करते हैं ये दोनों। और आपने कई बुक्स वगैरह में पढ़ा होगा कि शहद और अदरक खांसी के लिए बहुत बढ़िया होता है। तो दोस्तों, अगर आपको भी खांसी है, रेशा है और साथ में सर्दी जुकाम और बुखार भी है, साथ में और सांस लेने में दिक्कत हो रही है खांसी के कारण, और दर्द हो रहा है अंदर खांस खांस के, और रेशा जम गया है अंदर छाती में, तो उसके लिए ये बहुत ही बढ़िया एक मैं जो लेकर आया हूँ आपको एक टिप्स समझ लिए या फिर एक इलाज समझिए। सुरक्षित है बिल्कुल, क्योंकि ये बिल्कुल आयुर्वेदिक है और सबके घरों में ये मिलने वाली चीज़ें हैं, क्योंकि ये अदरक और शहद बिल्कुल नॉर्मल चीज़ है, सबके घरों में मिल जाती है, तो आप इसे बिल्कुल ईजिली यूज़ कर सकते हो। तो चलिए अब बात करते हैं इसको कैसे इस्तेमाल करना है। दोस्तों, आपने थोड़ा सा शहद लेना है और इसका रस निकाल लेना है। तो मैंने पहले से ही निकाल के रखा हुआ है, तो मैं आपको वो दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, इसमें शहद है और इसमें जो है अदरक का रस है। ठीक है। तो आपने क्या करना है कि हल्का सा शहद लेना है हाथ पर, इस प्रकार से। और इस प्रकार से आपने शहद ले लेना है। थोड़ा अच्छी क्वालिटी का लीजिएगा। मेरे पास पतंजलि का है तो मेरे ख्याल से ये भी बहुत बढ़िया होता है। तो आपने थोड़ा सा इतना ही अदरक का रस लेना है। तो आपने ऐसे मिक्स करके इसको ऐसे और थोड़ा सा ऐसे कर लेना है और ऐसे ही मतलब चाट लेना है। ऐसे आपने 3 बार करना है, सुबह दोपहर शाम। अगर दोपहर को टाइम नहीं मिलता है तो आप सुबह भी कर सकते हो। और लगातार आपने इसे 7 दिन तक करना है, जिससे कि आपकी जो इन्फेक्शन हो गई है, गले के अंदर खराश हो गई है, दर्द हो रहा है, खांसी आ रही है, बहुत तेज काली खांसी, कोई भी खांसी हो दोस्तों, वो ये हर खांसी में काम करता है। तो आपने लगातार सुबह शाम खाना खाने के बाद या पहले भी आप ले सकते हो। तो सुबह शाम आपने लेना है, 7 दिन लगातार ऐसे करना है, जिससे कि आपकी जो इन्फेक्शन है बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाएगी। दोस्तों, इसका कोई भी नुकसान नहीं है, तो आप इसे बिल्कुल ईजिली ले सकते हो। तो दोस्तों, आपको कैसी लगी ये जानकारी तो मुझे ज़रूर बताइए कमेंट करके। और ऐसे ही दवाइयों की जानकारी पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।